छत्तीसगढ़ में मौसम लगातार आंख मिचौली खेल रहा है। कभी बारिश हो रही है, कभी धूप निकल रही है। बीते 2 दिन प्रदेश में कई इलाकों, खासकर सरगुजा संभाग में जमकर बारिश हुई है। बारिश और आंधी तूफान से कई घंटों तक ओलावृष्टि भी हुई है, जिससे फसलों को काफी नुकसान पहुंचा है। घने जंगलों और पहाड़ों से घिरे हुए बलरामपुर जिले के वाड्रफनगर क्षेत्र में झमाझम बारिश हुई है। बारिश के साथ जमकर ओलावृष्टि भी हुई है। ओलावृष्टि ने फसलों को नुकसान पहुंचाया है, जिससे किसानों की चिंता बढ़ गई है।